क्या आपने कभी नोटिस किया है कि जैसे ही आप कुछ ज्यादा तीखा खाते हैं, आपकी नाक बहने लगती है और कभी कभी खांसी भी आने लगती है। पर सवाल ये है, ये होता क्यों है? असल में मिर्च में एक केमिकल होता है कैप्साइसिन, जो हमारे शरीर को ये सिग्नल देता है कि कुछ जल रहा है। अब बॉडी को लगता है कि खतरा है, तो वो तुरंत एक्शन लेती है, नाक से पानी निकालती है ताकि उस जलन को बाहर निकाला जा सके। और अगर वही तीखा थ्रोट तक पहुंच जाए तो बॉडी उसे बाहर निकालने के लिए खांसी शुरू कर देती है। यानी तीखा खाना असल में जलन नहीं करता, बस हमारे दिमाग को धोखा देता है और हमारी बॉडी उससे बचने की कोशिश करती है। तो अगली बार जब आपकी नाक बहे या खांसी आए तो समझ जाना, आपकी बॉडी आपको बचाने की कोशिश कर रही है।